अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है सब लोग खैरियत से होंगे। आज हम मौजूद हैं पाकिस्तान के मशहूर और मरूफ शहर सक्खर में और सक्खर का एक मशहूर मीनार, उस मीनारे के ऊपर। तो आज हम साइट्स एंड साउंड्स ऑफ सक्खर आपको दिखाएंगे और कुछ रेल फैनिंग भी करेंगे सक्खर के करीबी रेलवे स्टेशन मंडो डेरो जाके। तो सबसे पहले आपको दिखाते हैं सक्खर और कुछ खाए पिएंगे चल के, और उसके बाद फिर मुख्तलिफ लोकेशन आपको मैं थोड़ी थोड़ी दिखाऊँगा। तो उम्मीद है कि इस किस्म की जो वीडियो है वो आप पसंद करेंगे और आइंदा भी हम इस किस्म की वीडियोस बनाएंगे। क्या बात है यार, व्हाट अ ग्रेट स्ट्रक्चर। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। सर सक्खर का जो ये मीनारा है ये बहुत मशहूर और मारूफ है, तो आप मुख्तसरन इसकी जो हिस्ट्री है वो बता दें। देखें, ये तकरीबन 450 साल पुराना है और जिनका ये मज़ार है उनका असल नाम है सैयद निज़ामुद्दीन और मासूमी सैयद हैं। जैसे बुखारी होते हैं, गिलानी होते हैं, इस तरह ये मासूमी सैयद कहलाते हैं। ये बखर में सक्खर का पुराना नाम था उस ज़माने में बखर, और मुग़ल दौर था शहंशाह जलालुद्दीन अकबर बादशाह। तो ये उनके सिपा सलार भी रहे, 2 साल ईरान में सफ़ीर भी रहे। उसके बाद ये गवर्नर ऑफ सिंध मुकर्रर हुए। तो इन्हें तामीरात कराने का बहुत शौक़ था, तो इन्होंने मंजिल का मस्जिद है सक्खर में वो भी तामीर कराई, रोड़ी में ईदगाह तामीर कराई। फिर इंडिया में जो है जामा मस्जिद है दिल्ली शहर में, तो वहाँ जो फ़न ख़त्ताती कुरान पाक की आयत वगैरह हथों पे जो है लिखी जाती हैं वो इन्होंने वहाँ पे वो भी कराया। अब ये मीनारा बनाया किस मकसद से बनाया, तो इसका असल में ये है कि ये गवर्नर ऑफ सिंध थे, तो सेफ्टी के लिहाज से, सिक्योरिटी के हिसाब से ये तामीर किया गया। तो ऊपर से निगहबानी होती थी कि कहीं से कोई फ़ौज, क्योंकि तलवारों का और घोड़ों का था वो दौर, ये नहीं था कि भाई अनाराज फलें या कोई इस किस्म की चीज़ें नहीं। तो वहाँ से निगरानी के तौर पे कि ऊपर से वाच नज़र आए, वाच करेंगे कहीं से कोई फ़ौज तो नहीं आ रही है। बेसिकली ये वॉच टावर है। हाँ। और ये किस सन में सर हुआ कंप्लीट? ये 1003 हिजरी में इसकी बुनियाद रखी गई थी और 1026 हिजरी में मुकम्मल तैयार हुआ है, यानी कि 1594। 23 साल इसका काम चला। इसके अलावा जो है ये 84 फुट इसकी लंबाई है, 84 फुट गोलाई है और 84 सीढ़ियाँ हैं इसकी। मगर खासियत इसकी सबसे जो अहम चीज़ है वो ये है कि ये है वाटर प्रूफ, इस पर पानी असर नहीं करता। आप देखें, मीनार के बिल्कुल ही बीचों बीच एक टॉम्ब है इसका, और इसके ऊपर लोगों ने अपने अपने फ़ोन नंबर और मुख्तलिफ कोड्स लिखे हुए हैं। किसी को किसी का नंबर चाहिए तो बताएं, देखते हैं शायद उनका कोई दोस्त यहाँ पे आया हो कभी। इस साइड से भी आप सक्खर सिटी को देख सकते हैं। चौरासी फुट हाइट है इस मीनार की। इस पे हम खड़े हुए हैं इस वक्त, और मेरे साथ मेरे दोस्त जो मुझे यहाँ लेके आए हैं वो भी मौजूद है, अमजद अली। अस्सलाम वालेकुम। मैं बिल्कुल ठीक हूँ, बहुत शुक्रिया यार अमजद, ये बड़ी ज़बरदस्त लोकेशन पे लेके आए हो। और आज शहर भी घूमेंगे आपके साथ, पूरा तो थोड़ा टाइम है बस कवर नहीं कर सकेंगे। तो दोस्तों अमजद अली जो हैं वो रेल फ़ैन हैं और रेल फैनिंग की वजह से वो हमारे दोस्त हैं। सामने आपको सक्खर शहर नज़र आ रहा है, दरिया सिंध भी नज़र आ रहा है दूर पीछे, और यहाँ से तो दोस्तों मीनारा आपने देख लिया सक्खर का। अभी आपको पाकिस्तान का लार्जेस्ट हिंदू टेंपल साधु बेला लेके चलेंगे, जो कि दरिया सिंध के बीचों बीच बना हुआ है और तीर्थ यात्रा के हवाले से बहुत मशहूर है। उसके अलावा आपको सक्खर का घंटाघर, लैंसडाउन ब्रिज, और फिर जाके करेंगे किसी रेलवे स्टेशन पर रेल फैनिंग।
इसमें बीफ चने भी हैं और सादा चने भी। गरम गरम नान आए हुए हैं, उनके साथ ट्राई करते हैं और उसके बाद फिर आगे चलते हैं। अभी खाना तो खा लिया है, बड़ा ज़बरदस्त थे चने यार, और स्पाइसी थे काफ़ी। और एक बीफ चने थे और एक सादा वाले, तो मैंने तो सादा वाले खाए हैं, साथ हमारे दोस्त हैं अमजद, बीफ वाले उन्होंने खाए हैं। तो अभी यहाँ से पीते हैं लिम्का और फिर आपको एक और डेस्टिनेशन पे लेके चलते हैं। जी स्पेशल लेमन लिम्का का ऑर्डर किया है, तो देखने में तो ये मिंट लग रहा है, अभी पियेंगे तो पता चलेगा कि लेमन है या मिंट है। बहुत ही रिफ्रेशिंग टेस्ट है यार, और देखने में ग्रीन नज़र आ रहा है पर मिंट जो है इसके अंदर नहीं है, लेमन का ही टेस्ट है। और उम्मीद ये करूँगा कि सारा दिन ब्लॉगिंग करनी है आज सक्खर में, तो गला जो है वो मेरा नहीं पकड़ा जाएगा। तो दोस्तों इस वक्त मैं दरिया सिंध के दाएं किनारे पे खड़ा हुआ हूँ। सामने आपको दरिया सिंध नज़र आ रहा है और लेफ़्ट साइड पे अगर आप देखें तो दो ब्रिजेज़ हैं, जिसमें सफ़ेद वाला जो है वो ग्रेइश वाइट कह लें आप उसको, अयूब ब्रिज है, सस्पेंशन ब्रिज, और उसके पीछे कैंटिलीवर ब्रिज है जो ब्रिटिश राज में बना था, लैंसडाउन ब्रिज। दोनों रेलवे के लिए बनाए गए थे, और जिसमें से अयूब ब्रिज जो है वो आज भी वर्किंग में है, जबकि लैंसडाउन ब्रिज जो है वो रेल के लिए बंद कर दिया गया, जबकि लोकल ट्रांसपोर्ट जो है, रोड ट्रांसपोर्ट, वो उससे गुजरती है। और सामने दरिया सिंध में सैर करने के लिए कश्ती मौजूद है, जो कि आज किसी वजह से बंद है, हो सकता है हॉलीडे है या क्या है। और उसके बिल्कुल पीछे आपको साधु बेला टेम्पल नज़र आ रहा है, और वो भी क्लोज्ड है और अंदर जाने की इजाज़त नहीं है। तो बहुत ही पुरफ़िज़ा और बेहतरीन किस्म का माहौल है यहाँ पे। और ये है कि अगर टूरिज़म को आपने बढ़ावा देना है तो आपको कुछ चीज़ों को जो है वो अलाउ करना पड़ेगा, ख़ास तौर पे उसकी फिल्मिंग, उसकी फ़ोटोग्राफी के लिए। लेटर दिखाएं, क्या है इस लेटर में? सर मसला है कि हम तो हैं टूरिस्ट और हम प्रमोट कर रहे हैं पूरे पाकिस्तान अभी को। मैंने देखे आपको, आप मुझे यानी कि ना कश्ती अलाउ कर रहे हैं। नहीं है कि मैं आपको लेटर भी दूं, जी जी, मगर मैंने आपको दिखा कि मैं मजबूर हूं, मैं सिक्योरिटी वाला हूं, मुझे हाई अथॉरिटी ने कहा है कि इस पे फॉलो करें। सिक्योरिटी का काम है, जो हिदायत मिलती है उस पर काम करना। और आप हमारे भाई हैं। स्पेशली मना किया गया कि सिर्फ साधु बेला की तस्वीर नहीं बनानी है। सर ये लेटर मैंने आपको साधु बेला बताया है सर, चलो चला भी रहे रिकॉर्डिंग कर, ठीक है, जो नहीं है। बहुत ही खूबसूरत व्यू है यहाँ पे, और ये बंदर रोड है और नीचे दरिया सिंध नज़र आ रहा है आपको, और पीछे जो है वो रेलवे ब्रिजेस नज़र आ रहे हैं।
तो दोस्तों अभी आप देख रहे हैं ज़ीरो पॉइंट, जहाँ से दरिया सिंध जो है वो कंप्लीट नज़र आ रहा है और बहुत ही ज़बरदस्त किस्म का नज़ारा है। पीछे आपको रोडी शहर नज़र आ रहा है दरिया के उस पार लेफ़्ट बैंक के ऊपर, और हम मौजूद हैं इस वक्त सक्खर में। लैंसडाउन ब्रिज और अयूब ब्रिज भी नज़र आ रहे हैं फ्रेम में, और बहुत ही सुकून से और आराम से बहता हुआ दरिया सिंध नज़र आ रहा है आपको फ्रेम में। सामने आपको दोनों ही रेलवे के शाहकार नज़र आ रहे हैं, अयूब ब्रिज और लैंसडाउन ब्रिज। तो अभी हम गुजरते हैं आपको लेके इसके ऊपर से। क्या कमाल महारत से बनाए गए ब्रिजेज़ हैं। इस वक्त हम लैंसडाउन ब्रिज का जो रोड बना है जिसके ऊपर, उसके ऊपर से गुजर रहे हैं, और साथ साथ अयूब ब्रिज है जिस पे से अभी भी ट्रेन जो हैं गुजरती हैं, और यही एक वाहिद रास्ता है अभी ट्रेन के लिए। दोस्तों अभी चलते हैं हम मंडोडेरो रेलवे स्टेशन, और उससे पहले प्यास लगी हुई है बहुत शदीद, और एक ये केले के ऊपर हमें ग्रेप फ्रूट नज़र आ गए। तो ग्रेप फ्रूट का जूस बनवाते हैं यहाँ पे। भाई साहब मज़े का होगा जूस के नहीं? आप पीते हो खुद? हम पीते हैं, खाते भी हैं इसे। इसको खाते भी हैं? खाते क्या हैं? ये इसको ग्रेप फ्रूट को, गूदे को इसके? अच्छा, दिन में कितने गिलास खुद पीते हैं आप? दो। वेरी गुड यार, तो दो हमें भी बना के दो। जी ग्रेप फ्रूट का जूस पीते हैं और फिर आगे निकलते हैं। दोस्तों अभी बस पहुँचे हैं हम मंडोडेरो रेलवे स्टेशन पे, और एक फ्रेट ट्रेन मिल गई है, कॉल ऊपर है, और ये जा रही है अंदरूनी मुल्क। होपफुली ये साहिवाल कोल प्लांट जा रहा है, कोयला।
चलें जी, पहला एक्शन हमने देख लिया है मंडो डेरो रेलवे स्टेशन पे, और सामने स्टेशन है और सूरज का बहुत ही प्यारा मंजर है। रोडी जंक्शन से जब आप साइड पे आएँ तो पहला रेलवे स्टेशन मंडो डेरो रेलवे स्टेशन आता है, तो वहाँ पे अभी हम आए हुए हैं। आगे चल के मैं आपको बिल्डिंग भी दिखाऊंगा स्टेशन की, और कुछ देर यहाँ पे बैठेंगे। जैसा कि आप जानते हैं कि अभी कंप्लीट पैसेंजर और एक्सप्रेस ट्रेन ऑपरेशन जो है वो बहाल नहीं हुआ। अभी फ़िल वक्त जो आज 3 अक्टूबर है और मैं ये वीडियो जब रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो सिर्फ 2 ट्रेन जो हैं वो कराची तक आ रही हैं पेशावर से चल के, जिसमें खैबर मेल और रहमान बाबा एक्सप्रेस है। सामने ईस्ट केबन है मंडो डेरो रेलवे स्टेशन का। बोर्ड आ गया जी मंडो डेरो का, और आगे चलते हैं, इमारत भी देखते हैं चल के। नीचे आपको मंडो डेरो रेलवे स्टेशन की बिल्डिंग नज़र आ रही है जो काफ़ी गहराई में बनी हुई है। सिंपल सी बिल्डिंग है, जबकि जो यार्ड है उसका लेवल ये है। इधर अप साइड है यानी कि लाहौर और आगे रावलपिंडी पेशावर, और ये साइड डाउन साइड है टूवर्ड्स रोडी हैदराबाद और कराची। तो इंतज़ार करते हैं, अगर कोई ट्रेन आई तो इंशाल्लाह उसको भी कवर करते हैं। GoPro टर्न ऑफ। तो दोस्तों इस वक्त मैं आपको ले आया हूँ सांगी रेलवे स्टेशन पे। एक एक्शन आपने मंडो डेरो रेलवे स्टेशन का देखा और थोड़ी देर बाद ही सूरज गुरूब हो गया, तो इस वजह से मज़ीद रेल फैनिंग का जो प्रोग्राम है वो कैंसिल करना पड़ा। तो अगले दिन यानी कि आज 4 अक्टूबर को मैं आपको ले आया हूँ सांगी रेलवे स्टेशन, और सामने आपको सेमाफोर सिग्नल नज़र आ रहे हैं जिसको ग्रीसिंग की जा रही है। एक भाई साहब ऊपर मौजूद हैं, और अभी यूसुफ वाला कॉल आ रही है रोडी की तरफ से और साहिवाल जा रही है, तो उसका एक्शन आपको दिखाते हैं। जी ये 49030 लीड कर रहा है जी यूसुफ वाला कॉल। अभी चलते हैं दोस्तों आगे और सांगी रेलवे स्टेशन भी आपको दिखाते हैं थोड़ा सा। दोस्तों सांगी रेलवे स्टेशन पे एक छोटी सी मस्जिद बनाई गई है नमाज़ अदा करने के लिए, और नीचे सांगी रेलवे स्टेशन की पुरानी इमारत 498 किलोमीटर ML1 माइलस्टोन पे मौजूद है सांगी रेलवे स्टेशन। और रोडी से निकलने के बाद मंडो डेरो का स्टेशन आता है, और फिर नेक्स्ट स्टेशन जो है अप साइड पे वो सांगी का है। और सामने ये ASM ऑफिस है जिसमें एब्सोल्यूट ब्लॉक सिस्टम और साथ ही CBI सिस्टम, दोनों सिस्टम इंस्टॉल है। अगर आप रोडी की तरफ सिग्नल बनाएंगे तो एब्सोल्यूट ब्लॉक, सेमाफोर, और यहाँ से ही जो है अप साइड पे मीरपुर मथवले तक CBI सिग्नल काम करता है। तो दोनों जो है सिग्नल यहाँ पे वर्क कर रहे हैं। डाउन साइड से एक ट्रैक मशीन आ रही है
ML944। तो दोस्तों इस वक्त हम मौजूद हैं सांगी रेलवे स्टेशन पे और माइलस्टोन नंबर है 498 ML1। और रोडी से निकलने के बाद अप साइड पे दूसरा स्टेशन है, पहले मंडोडेरो आता है और फिर सांगी। सांगी जो है वो छोटा सा रेलवे स्टेशन है और यहाँ पे स्टॉप्स भी नहीं हैं किसी ट्रेन के, और पहले भी मेरे ख्याल में नहीं होते होंगे अर्ली डेज़ में। पर ये एक खौफनाक हादसे की वजह से मशहूर है रेलवे स्टेशन। जब 26 डाउन बहाउद्दीन ज़िक्रिया एक्सप्रेस 3 जनवरी सन 1990 को एक डाउन एम्प्टी राइस ट्रेन, जो कि फ्रेट ट्रेन थी, चावल लेने के लिए लाड़काना जा रही थी, और रात को 10:30 बजे वो आके मेन लाइन पे खड़ी हो गई किसी वजह से, क्योंकि सामने लाइन जो है वो क्लियर नहीं थी। तो यहाँ बताया गया कि उसको मेन लाइन पे ले लें, और रात को 11:22 पे पीछे से 26 डाउन बहाउद्दीन ज़िक्रिया एक्सप्रेस आ रही थी, जिसको HGMU 30 गालिबन 8227 आई थिंक, अगर मैं मिस रीड नहीं कर रहा, या खालिद साहब अगर मेरी वीडियो देखें तो वो ज़रूर बताएंगे कि कौन सा लोको था। उसने आके जो है वो फुल स्पीड में फ्रेट ट्रेन को हिट किया, और इस हादसे में सैकड़ों जाने, आई थिंक मोर देन 400 पीपल्स वर डाइड। तो सांगी रेलवे स्टेशन जो है वो इस हवाले से जाना जाता है। तो आज जो है वो पैसेंजर ट्रेन एक्शन तो यहाँ पे मुश्किल है कवर हो, पर ये 1-2 फ्रेट ट्रेन अगर मिल गई मगरिब होने तक, सूरज गुरूब होने तक, तो वो आपको ज़रूर दिखाएंगे। रेलवे स्टेशन पे 2 मेन लाइंस और 2 लूप लाइंस मौजूद हैं।